बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही छोटी वीडियो है लेकिन बड़े काम की है। ये आप देखना, इस पंखे की जो साउंड दे रहा है ये आप गौर करें। बिल्कुल स्लो चल रहा है और गूं गूं भर भर की आवाज़ निकाल रहा है। तो ये आप देख सकते हैं। इसको अभी चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है। जल्दी से इसको खोल लेते हैं। इसके कनेक्शन सारे उतार लेने हैं। रेगुलेटर से तारें खोल लेनी हैं। 2 तारें कैपेसिटर की खोल लेनी हैं। और ये जो पेच लगा होता है गरारी के साथ, इसको भी ओपन कर लेना है। इसकी प्लेट को 3 पेच लगे हुए हैं। कुछ पंखे होते हैं जिनको 4 लगे होते हैं। ये मोटर खोल के देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। ये क्यों ऐसे साउंड दे रहा है और स्लो चल रहा है बिल्कुल। ये किसी किसी टाइम चलते चलते रुक भी जाता है और बहुत स्लो चल रहा है। तो इस तरह इसको निकाल लेना है। और इस प्लेट में थोड़ी लचक नज़र आ रही है। देखते हैं, इसको खोल के देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। कैपेसिटर का पेज खोल लेना है। ऐसी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। मैं अपने तमाम व्यूअर का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है और मेरी फुल वीडियो वॉच करते हैं और शेयर करते हैं। ये आप देख सकते हैं, इसमें लचक लग रही है। अब देखते हैं इसका बैरिंग टूटा हुआ है या क्या मसला है। तो आप देख सकते हैं इसकी शाफ्ट का जो साइज़ है वो ये कटा हुआ है। इस वजह से इसका मैग्नेट आउट हो जाता था तो पंखा जो है जाम हो जाता था। तो इसमें हम ये जुगाड़ लगा लेते हैं। ये देखिए, बैरिंग लूज़ था, ये नया बैरिंग थोड़ा टाइट है। इसमें इसको कील के साथ पंच कर लेते हैं ताकि इसका साइज़ जो है थोड़ा उठ जाए। अगर थोड़ा बहुत फ़र्क हो तो ये कील के साथ ये हो जाता है, कवर हो जाता है। अगर ज़्यादा हो तो अभी हम कील लगा के चेक करते हैं कि इससे बेहतर हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन कील लगाने से बेहतर नहीं हुआ, फिर हमें इसको ऊपर वेल्ड करवा के सपार करवा के फिर इसको ऊपर से रगड़ाई की है और बैरिंग को फिट किया है। अब बैरिंग बिल्कुल फिट हो गया है। अब चला के देख लें आप, यह बिल्कुल बेआवाज़ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।